जिनका आप चैनल देख रहे हैं वो यहाँ पे जो है ना फ़ैन उतार के सोलर पावर वाला जो फ़ैन है वो लटकाने लगे हैं। तो यहाँ पे पहले डायरेक्ट बिजली वाला, अब जो फ़ैन लगाना है वो सोलर पे भी चलेगा और बिजली पे भी चलेगा। अभी यहाँ पे देखें भाई हमारे लगे हुए हैं। ये पहले इसने कनेक्शन को काट दिया है। अच्छा एहसन भाई, ये जो सोलर वाला लगाना है उसके साथ ये बिजली का कनेक्शन भी आपने करना है जी। ये तारें, यानी कि वो फिर जब कैसे पता चलेगा कि ये सोलर पे चल रहा है कि बिजली पे चल रहा है? इसका बटन अलग अलग होगा ना, इसलिए। अच्छा, तो सोलर पे भी बटन लगा देंगे आप? जी यानी जब सोलर पे चलाना है तो सोलर वाला बटन आप लगाएंगे जी और जब बिजली पे चलाना है तो बिजली वाला बटन लगाएंगे। बिल्कुल। तो बहुत अच्छा यार आपका, यार भाई के चैनल को सब्सक्राइब करें, बहुत अच्छा यार मेहनत करते हैं भाई, बहुत गरीब बंदे हैं, पाकिस्तानी हैं, इसको सपोर्ट करें। अच्छा भाई ने वो जो है ना ऊपर से फ़ैन उतार लिया। अब ये फ़ैन है, ये किस कंपनी का, ये आप देख सकते हैं, ठीक है, कॉपर में है, 99.9% कॉपर में, ठीक है। तो यहाँ पे जी इसको आप फ़ैन को उतार रहे हैं, ये डीसी भी चल जाता है और एसी भी चल जाता है, ठीक है। तो ये भाई ये अभी दिखा रहे हैं आपके सामने, ये फ़ैन इसकी चीज़ें जो निकली हैं वो निकाल रहा है। अभी इसकी फीडिंग भी आप देख सकते हैं। मेरा ही वो ये भाई कह रहे हैं आप मुझे भी दिखाएं, तो इसको भी दिखा देते हैं। तो यार बहुत सादा और सिंपल से बंदे हैं, पाकिस्तानी बंदे हैं यार, सपोर्ट करें ताकि इनका भी रोज़गार बन जाए। बड़ी मेहनत करते, कोरोना के हालात हैं। अच्छा जी, यहाँ पे आप फिटिंग करेंगे। ये जो काम कर रहे हैं ये राड इन्होंने लगाया है इस तरह घुमा के। सबसे पहले आपने ये काम करना है कि जी इसको पहले आपने अंदर इसके इंटर कर लेना है, ठीक है। आप इसको इसके दरमियान से निकालें, ये निकाल लिया जी। उसके बाद जी सिंपल सा काम है, कोई मसला नहीं है। यहाँ पे आपने इसको इसके अंदर डालना है और यहाँ पे इसको सेटिंग कर देनी है। ये सिंपल सी सेटिंग है। अरे ये तार बाहर निकल आई है तार, ठीक है, इसको लगाने है ये सेंसर है। अच्छा ये तार हमने इधर लगानी है 3 पॉइंटों पे। ठीक हो गया, लगा दिया आपने तार। ये बहुत ही, यानी ये इलेक्ट्रिक है और सोलर भी है। हाँ, ये इस तरह इधर लग जाएगी, ठीक है। तो ये इसका सेंसर है, ये इसकी बीप है। तो अब ये तार हमने इधर से लेके आनी है इधर। रुक जाओ भाई, पैंदा ही नहीं पिया। अच्छा जी, जब ये कसा जाता है उसके बाद इसको पेच लगाया जाता है? जी तो बस कर और गाना थोड़ा जा बस कर रही हूँ, सीधा आ गया ना इधर। बस होना जाना। यहाँ पे दूसरी साइड पे ये पेच इसका लगा देना है ताकि ये मजबूती के साथ जुड़ा रहे। अच्छा, ये आप फिटिंग होगी इसकी, अब ये ऊपर लगाएंगे, ये जो छत को लगेगा ना। अच्छा जी, यहाँ पे डीसी की तारें कनेक्ट कर दी हमने और यहाँ पे अभी फ़ैन के ये जो है ना, ये एसी की हैं, ये वाली एसी की हैं और ये डीसी की कनेक्ट हो गई है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना अभी ये फ़ैन के जो है ना पंखे लगा रहे हैं, पर लगा रहे हैं इसके। तो जैसे ये लगते हैं फिर आपको दिखाते हैं। यहाँ पे इसकी अच्छी तरह से इसको टाइट कर रहे हैं। एकदम से तार दूसरी बच जाएगी। बस एक मिनट रुकते रहना पड़े, नहीं तो आप बस
हो गया हो जाना जो ऊपर जो ऊपर का चूर ऊपर बस इसको अच्छी तरह से इसकी फिटिंग कर दी। अब कसना है इसको बस। अच्छा जी, ये वाली जो तार है ये भाई ऊपर से लेकर आया और ये पंखे की तार है, ठीक है। ये सोलर पे भी चल रहा है, ये देखें आप, फाइन ऊपर चलने लग पड़ा, ठीक है। ये सोलर पे हमने चलाया है, तो लाइट पे चलाने के लिए इसका कनेक्शन यहाँ से काट देंगे और उधर से जो है ना वो स्विच ऑन कर देंगे तो वो लाइट पे चल जाया करेगा। अभी इसकी हम